Is that allowed? एनीथिंग इज अलाउड। इंटरनेट पे तो सब अलाउड है। It's वैसे भी नॉर्मल चीजें हैं यार। डकार मारना तो नॉर्मल चीज है, पता नहीं लोग इतना इसको सीरियसली क्यों लेते हैं। गैस, डकार, एसिडिटी नॉर्मल चीजें है, हर बंदे को होती है। अपनी कंट्री में पता नहीं क्यों इतना सीरियसली लेते हैं। बिकॉज यू आर अ सेक्स सिंबल। हम कोई सीरियस बात नहीं कर सकते ना। किस लिए बैठे हैं हम यहाँ? हमने लाइफ में कब सीरियस बात करी होगी लास्ट? अभी तक तो कोई नहीं की। आज करनी रहो बता दे। कुछ तेरे को लगता है अगर तूने मेरे ज़िंदगी या अपनी ज़िंदगी के बारे में कोई ऐसे मोमेंट शेयर करने हैं जो लोगों को लगे यार बड़े इंटरेस्टिंग है, जो हम नहीं भी शेयर कर सकते हैं, राइट? क्योंकि काफ़ी है जो नहीं भी कर सकते शायद। आई मीन नथिंग रोमांटिक बट